आदाब नाज़रीन, रुकने असेंबली कारवान जनाब कौसर मोहिउद्दीन ने आज बारिश से मुतासिरा इलाकों का किया मुआयना। नाज़रीन, तफसीलात के मुताबिक सदर मजलिस व रुकने पार्लियामेंट हैदराबाद आली जनाब बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की हिदायत पर आज रुकने असेंबली कारवान जनाब कौसर मोहिउद्दीन ने हकीमपेट, बलकापुर नाला, टोलीचौकी, रोमान होटल, नदीम कॉलोनी, शाह तलाब, गोलकुंडा, नया, किला, ताकत, बौली, हीरा, खाना व आसपास के मुतासिरा इलाकों का दौरा किया और बिलखसूस डब्बे की किस्म के नाले व पाइपलाइन के निज़ाम को अच्छी तरह से साफ करने की GHMC अमले को हिदायत दी। रुकने असेंबली कारवान जनाब कौसर मोहिउद्दीन ने GHMC के अहदेदारों के अलावा हाइड्रा मानसून इमरजेंसी रिस्पांस टीम को हिदायत दी कि वो पानी भरने वाले कलीदी मुकामात पर तवज्जो दे और मानसून के इस फॉल स्पेल के दौरान फौरी कार्रवाई को यकीनी बनाए। इस मुआयने के दौरान रुकने असेंबली कारवान जनाब कौसर मोहिउद्दीन के हमरा कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के कॉर्पोरेटर जनाब मोहम्मद नसीरुद्दीन, जनाब वजीउज़्ज़मा, जनाब हारून फरहान, जनाब अमीरुद्दीन और कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन प्राइमरी यूनिट के सदर व सरगर्म कारकुनान भी मौजूद थे। पेश है इसी की एक रिपोर्ट।